शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह पाक की जो दुआ सुन रहे हैं नवीद भाई, अल्लाह पाक इनको अपने घर पे बुलाए और इनके जितने भी जायज़ हाजात है उनको कबूल व मकबूल अता फ़रमाए। इनको ईमान की दौलत से इनको दिल को मुनव्वर अता फ़रमाए। क्योंकि जितनी भी मुश्किलात अल्लाह पाक इनको दूर फरमाए और इनको इतना दे कि ये इकट्ठा ना कर सके। हलाल रिज़्क़ रोज़ी अता फ़रमाए और उनकी तमाम मुश्किलात को आसान फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन।